इमर्जिंग ओडिशा को स्वागत। भारत में गड़ब प्रथम हाइड्रोजन ट्रेन खूब शीघ्र यह कार्यकारी एने रेल मंत्रालय शेयर करिछि वीडियो। हाइड्रोजन ट्रेन प्रथम थर पई भारतर हरियाणा रे चलिबो। जींद रु सोनपति जाए गड़ब एही ट्रेन को इंधन जोगाइबा पई जींद रे एक हाइड्रोजन प्लांट निर्माणाधीन रहिछि। भारत विश्वर पंचम देश हेबो जेउठारे एही हाइड्रोजन ट्रेन चलिबो। एही ट्रेन पूर्वरु जर्मनी, फ्रांस, स्वीडेन एवं चीन रे चालुछि। एने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव मंगलवार संध्यारे तांको एक्स हैंडल रे ट्रेन रो एक वीडियो शेयर करिसेंती। एही वीडियो रे ट्रेन रो डिजाइन एवं स्वतंत्रता विषय रे कुहा जाईछि। एही हाइड्रोजन ट्रेन विश्वर सबुठारु शक्तिशाली एवं दीर्घतम हाइड्रोजन चालित ट्रेन हेबो। प्रथम हाइड्रोजन चालित ट्रेन रो कोच रो परीक्षण चेन्नई रो इंटीग्रल कोच फैक्ट्री रे समाप्त होईछि। रेल मंत्रालय एक ऑफिशियल एक्स पोस्ट शेयर करी लिखिचंती भारतर हाइड्रोजन यात्रा। भारत में प्रथम थर पई एक हाइड्रोजन चालित ट्रेन यार शेष कार्यक्रम होगा प्रस्तुत रही। यह एक ऐतिहासिक घटना जहाँ भारतर एक प्रजुक्तिविद्या को प्रदर्शन करे, विश्व स्तर में प्रेरणा जोगाए। भारतीय रेलवाई देशर 35 हाइड्रोजन ट्रेन चलाइबा को योजना करुछि। प्रत्येक ट्रेन पाई प्राय 80 कोटी टंका खर्च हेबो। जींद्रु रिफ्रेलिंग स्टेशन ने 3000 किलोग्राम हाइड्रोजन स्टोरेज सहित 2टी डिस्पेंसर एवं एक कंप्रेसर एवं द्रुत इंधन पाई प्री कूलर इंटीग्रेशन रहिछि। जींद गोहाना सोनपति रेल ट्रैक प्राय 89 किलोमीटर जाए लंबा। हाइड्रोजन ट्रेन न गति घंटा प्रति 110 रु 140 किलोमीटर जाए रहिबो। ट्रेन ने एककालीन 2638 जन यात्री यात्रा करि परिबे। 8 कोच विशिष्ट ही ट्रेन एपरि एक ट्रेन जहाँ हाइड्रोजन इंधन सेल प्रजुक्तिविद्या उपरे आधारित हेबो। हाइड्रोजन ट्रेन दुनियार सबुठारु शक्तिशाली एवं सबुठारु लंबा हाइड्रोजन चालित ट्रेन। जुलाई मासरे चेन्नई स्थित इंटीग्रल कोच फैक्ट्री रे एहार परीक्षण करा जायथिला। एही ट्रेन धुआं बदल में बाष्प छाड़िबो जहा द्वारा वायु प्रदूषण हेबो नाही। एही ट्रेन इको फ्रेंडली रहिबो। डीजेल रे चालुथबा ट्रेन तुलना रे हाइड्रोजन ट्रेन हेउची महंगा ट्रेन। हाइड्रोजन फुएल किलो प्रति दाम हेउची 492 टंका। एभली खबर आगु सुनबा पई आम चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु।